नहीं जी, बच्चे को नेबुलाइज करने का बड़ा आसान सा तरीका है। एक चैनक चायदानी या केटल जो है उसके अंदर पानी डालें और उसका जो आउटलेट है, उसकी जो टूटी मुकरू जो है उसका, उसके सामने एक कीफ लगा दें। बच्चे को उसके सामने करें। बच्चा बड़ा इजीली जो है वो नेबुलाइज हो रहा है और बिल्कुल भी परेशान नहीं हो रहा। और दिन में 2 से 3 मरतबा ऐसा करने से इंशाल्लाह ये शाम तक बिल्कुल ठीक हो जाएगा।